आज बहुत ही दुख भरा दिन है क्योंकि हम लोग जा रहे थे दूसरे जगह, दूसरे वाटरफॉल में जो भुवन हिल में है। तो अभी क्या हुआ, तो यहाँ पे कुछ हो नहीं रहा, तो हम लोग अभी दूसरा जगह है जो हमारे बागा साइड में है ना, तो वहाँ पे जा रहे हैं हम लोग। तो साथ हम लोगों के बहुत सारे दोस्त भी है, चलिए उन लोगों भी से मिल लेते हैं। हाय गाइस, तो करो हाय। ये देखिए, ये मेरा बहुत कमीना दोस्त, ये भी मेरा दोस्त है, ये भी मेरा दोस्त है, ये जो है मेरे बड़े भाई, और ये भी मेरा दोस्त ही है, सब लोग मेरे दोस्त ही है। तो चलिए शुरू करते हैं यार, आप लोगों को सामने दिखाते हैं क्या क्या दिखाते हैं। Soundstrap. हमारे दोस्त का कुछ प्रॉब्लम हो गया, शायद उसका बाइक फंस गया है यहाँ पे। चलिए देखते हैं वहाँ पे क्या हो रहा है, पता नहीं चल रहा है उसका क्या हुआ है। शायद उसके बाइक में कुछ खराबी आ चुका है, देखते हैं, खराबी आ चुका है, चलिए देखते हैं। तो हम लोग पहुँच गए धोलाई, अभी धोलाई मेन रोड पे ही चल रहे हैं अभी, बाकी लोग हाँ आ गए, दूसरा बाइक इधर है। पहुंच गए बागा। अभी यहाँ से हम राइट लेंगे, भाई आगे से राइट लें। मेरे ख्याल से यहाँ पे रास्ता खराब है, थोड़ा खराब ही है अभी तक। जितना हो सके यहाँ का व्यू शेयर करने की कोशिश करेंगे। फाइनली हम लोग पहुंच गए। बाइक पे तो हालत पूरा खराब है, पता नहीं क्या होने वाला है यार। तो गाइस अभी हम लोग पहुंच चुके हैं जहाँ हमारी मंजिल है, दूसरा मंजिल है। और नीचे वाला स्पॉट दिखा दिया। हम लोग यहाँ पे घूमने आ गए। चलिए फिर जो जाना है देखने में लगता है सिंपल है, बहुत ज़्यादा टफ है।
जो चलने लगा तब पता चलता है क्या आ रहे हैं असली। हाँ अभी बहुत ऊपर चल रहे हैं। चलो चलो मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कैसे चढ़ पाऊंगा यहाँ पे। नहीं चलो चलो चलो, इमरजेंसी भी खतरनाक नहीं है। क्या करोगे अभी? फिसलना मत, ध्यान से बाइक। पैसा वसूल। अरे ऊपर कैसे जाएंगे? चलो, बी स्ट्रॉन्ग। यहाँ से पानी जाता है, यहाँ से जाके इतने सारे लोग यहाँ पे बैठे हैं। यहाँ से पानी जाके अंदर जाता है। ये हम लोग यहाँ पे पानी पे अंदर जाएंगे, देखेंगे एक्चुअल में ये पानी आती कहाँ से। ये जो हाथ में तो गाइस इतने देर कैमरा बंद था। इतना दूर आके बोलो भैया, बताओ कितना दूर है यार? हम कैमरा बंद था, सुनसान रास्ता है, पर चलने के बाद पूरा रास्ता लोग थे, बहुत सारे लोग थे, पर यहाँ पे एक भी नहीं, सिर्फ हम चारों है। देखो लास्ट हम लोग जाते हैं, अभी यहाँ पे कोई दूर तक कोई नहीं है। यहाँ पे ज़्यादा पता नहीं कितना गहरा हो यहाँ पे। ये लास्ट स्पॉट है, आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है। बाकी तीनों भाई मेरे किधर है पता नहीं। वाह, इट्स अमेजिंग व्यू। वाह, यहाँ पे बहुत अच्छा है। वाह क्या करूँगा अभी। तो गाइस कैमरा बंद करते हो, मैं भी नीचे चढ़ता हूँ, मुझसे वो नहीं रहा जा रहा है। अबे वो डायरेक्ट फिसल जा, कुछ नहीं होगा, फिसल जा, फिसल जा, डायरेक्ट कुछ नहीं होगा। अब पैर ही टूटेगा और क्या होगा। आजा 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 जो स्पॉट। अबे हट ना थोड़ा, अबे हट।
थक गए हो मैं इतना देर यहाँ पे देखो मेरे भाई लोग क्या कर रहे हैं अभी देखो लो यार तो गाइस अभी खाने का टाइम है क्योंकि मस्ती तो बहुत हो चुकी है। फिलहाल पेट में चूहा दौड़ रहे हैं और पेट का सब कुछ निकल चुका है मुंह से। तो ये लोग तो मुझे छोड़ के खा रहे हैं। दिखाओ क्या ये देखो तो अभी एकदम क्या बताऊँ भूखे शेर की तरह टूट कर रहे। ये देखो खाने में क्या क्या लाए हम लोग घर से रोटी और चिकन लाए थे वो लोग खा रहे हैं और मैं भी अभी खाने जा रहा हूँ क्योंकि मेरे भी पेट में चूहा बहुत दौड़ रहे हैं। चले तो आज अभी हम लोग जा रहे हैं। आज हमारा ट्रिप यहीं पे ख़त्म होता है और सभी दोस्तों पीछे पीछे आ रहे हैं और मैं भी। तो आज के लिए इतना ही ख़त्म। तो अभी भी बहुत जगह बाकी है जाने के लिए तो जा रहे हैं धीरे धीरे। शाम की शायद 4 बज चुका है जा रहे हैं। ये देखो कमीने लोग आ रहे हैं। मेरा तो जाने का मन नहीं है फिलहाल 4 बज चुका है इसीलिए जाना तो पड़ेगा। ये देखो और एक कमीना आ रहा है मेरे पीछे पीछे। और दूसरे को देखो ओ देखो बुढ़े लोग। और यहाँ पे तो बहुत फिसलन भरी पत्थर है लेकिन अभी साले ऊपर जा रहे थे। अभी सब लोगों को नीचे चढ़ना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे बहुत ही पत्थर है और जाने का ऊपर से कोई रास्ता भी नहीं है। ओए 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 गिरा ये देखो ये इतना मोटा हो चुका है कि बार बार गिरता ही रहता है। अबे मोटे के लिए नहीं इतना फिसलता है। इसको बोलता हूँ मैं खाना कम खाया था। कमीना साला अभी भी इतना खा रहा था गाइस हेलो तो बोलो। हाँ हेलो हम लोग आते समय यहाँ पे पानी बहुत कम था। अभी आस्ते आस्ते पानी बढ़ रहा है इसलिए हम लोग खच रहे हैं। भरा हुआ है। इको फ्रेंड भी है। ये देखिए हम लोग अपना डस्ट जितना है वहाँ पे फेंके। हाँ और एक ज़रूरी बात वो बोल दो क्योंकि आप लोग जो भी सामान ये देखो कचड़े जो भी सामान इधर लाते हो तो सब कुछ साथ में लेके जाओ क्योंकि यहाँ पे जहाँ पे हर पब्लिक का जगह है वहाँ पे कोई कचड़ा फेंकने की जगह नहीं है। तो आप लोग ये ले आगे हम लोग जो भी करेंगे अच्छी जगह में फेंकेंगे। ये देखिए हम लोग अपना जितना भी खाने का चीज़ लाए थे साथ में लेके चले जा रहे हैं। किसी और का ये देखो एक सुंदर सा बटरफ्लाई यहाँ पे। अब इसको कौन निकालेगा इतना है क्या बात है। ये देखो भाई इसका पैर में कुछ घुस गया है। ये देखो कुछ घुस गया है। अबे इसको कौन निकाले। हाय फ्रेंड कितना हो गया। हाँ